एसी की तरह के इंपोर्टेड हीटर की वैरायटी हमारे पास पहुंच चुकी है। आप सोच रहे होंगे कि ये एसी है, ये एसी नहीं है, ये सेम स्प्लिट एसी की तरह के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हीटर हमारे पास पहुंच चुके हैं, जो 5 से 10 मिनट में आपके रूम को जो है फुल गर्म कर देंगे। 3 इसमें आपको जो है हीटिंग स्पीड मिल जाएगी और इसके हवा का फ्लो जो है वो भी तकरीबन जो है 4 से 5 फीट इसके हवा का फ्लो है। यहाँ से जो है इसकी गर्म हवा आएगी, जो आपके रूम को जो है 4 से 5 मिनट में, 10 मिनट में, मैक्सिमम बड़ा रूम भी है तो उसको 10 मिनट में जो है ये फुल गर्म कर देगा। तो इसमें आपको हमारे पास काफी वैरायटी मिल जाएगी। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी है, शॉपिंग करके भी ले सकते हैं। इसको आप दीवार के ऊपर हैंग भी कर सकते हैं, इस तरह टेबल के ऊपर भी रख सकते हैं। तो इसमें अगर रेट की बात की जाए तो ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 9,500 रुपए का। ऑनलाइन ऑर्डर के लिए आप हमारे सोशल मीडिया अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आपने ऑनलाइन ऑर्डर बुक करना है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर है, इनके ऊपर आप ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट को आप फॉलो भी कर सकते हैं।